स्वागत है आपका अपने ही चैनल जॉब फाइंडर फॉर यू पे। जैसा कि आपको पता है कि इससे पहले हम लोगों ने दो एल्गोरिदम्स कवर कर लिए हैं। पहला जो एल्गोरिदम हम लोगों ने कवर किया था गूगल का एल्गोरिदम, वो था गूगल पांडा एल्गोरिदम। और दूसरा जो एल्गोरिदम हम लोगों ने कवर किया था गूगल का पेंगुइन एल्गोरिदम। अगर जो वो वीडियोस आपने नहीं देखे हैं तो आई बटन में लिंक मिल जाएगा ऊपर, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। और आप इस वीडियो में आपने थंबनेल में देखा होगा कि इसमें हम लोग हमिंग बर्ड एल्गोरिदम के बारे में जानने वाले हैं। इंपॉर्टेंस ऑफ एल्गोरिदम आपको पता है क्या है कि यही है कि आप गूगल का कोर जान जाएंगे, गूगल की वर्किंग समझ जाएंगे कि गूगल किन किन फैक्टर्स पे काम करता है, किन किन फैक्टर्स पे उसकी रैंकिंग मतलब बताता है, ताकि आप अपनी वेबसाइट, ब्लॉग या आपका यूट्यूब चैनल है उसको अच्छे से ऑप्टिमाइज कर सके, एसईओ फ्रेंडली कर सके और वो टॉपिक्स ध्यान में रखते हुए आप उन चीज़ों पे काम कर सकें। तो इस हमिंग बर्ड एल्गोरिदम का जो मतलब लॉन्च डेट है वो 20 अगस्त 2013 है। जैसा कि आपको पता है कि 11 में आया पांडा, 12 में आया पेंगुइन एल्गोरिदम और फिर अगले साल 13 में आया ये हमिंग बर्ड एल्गोरिदम। ये एक मतलब तुरंत का, जैसे ये एल्गोरिदम ऐसा है जैसे बाकी जो दो एल्गोरिदम हम लोगों ने देखे थे वो कंटेंट पे बेस्ड थे, यानी कि वो तुरंत ट्रिगर नहीं होते थे। जब कोई यूज़र क्वेरी करता था तो वो तुरंत ट्रिगर नहीं होते, वो बैकएंड में काम करते हैं, बाद में आपके कंटेंट को देखते हैं कि उसमें क्या है, मतलब पूरा कंटेंट वो पढ़ते हैं तो पढ़ने में टाइम लगता है, तो वो बात की बात है। लेकिन ये जो मतलब हमिंग बर्ड है वो तुरंत ऑन द स्पॉट काम करता है। जैसे ही आपने कोई गूगल पे सर्च इंजन पे क्वेरी टाइप की तो ये तुरंत ट्रिगर हो जाता है। ये जो बेसिकली आपको केवल इतना याद रखना है हमिंग बर्ड में कि ये यूज़र के इंटेंट पे, मतलब वो क्या चाह रहा है, वो उसका इंटेंट क्या है, सर्च करने का इंटेंट पे काम करता है। जैसे कि अगर जो मैं एग्जांपल के थ्रू समझाना चाहूँ, ये तो आप मान लिए आपने सर्च किया टी, तो टी मतलब चाय, तो ये एक इसमें इंटेंट क्लियर नहीं हो पा रहा है। आप अगर जो टी केवल सर्च करेंगे तो गूगल में कुछ विकीपीडिया टाइप के आंसर्स आएंगे कि टी ये है, ये यहाँ पे कल्टीवेट होती है, ये सब वगैरह। लेकिन अगर जो डाल दें टी शॉप नियर मी, तो आपका इंटेंट जो है वो आप क्या चाह रहे हैं वो बिल्कुल क्लियर हो गया है। तो यानी कि क्लियर हो गया है नियर मी, यानी कि आप लोकल, आपका इंटेंट लोकल है कि आप लोकल नियर बाई में दुकान, चाय की दुकान सर्च कर रहे हैं गूगल पे। तो ये आपका, या बाई टी कर देंगे तो यानी आप चाय चाय खरीदना चाहते हैं ऑनलाइन, तो वो आपका इंटेंट क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे जो हमिंग बर्ड है वो बेसिकली आई थिंक मतलब कुछ चीज़ों पे बात करता है, वो मैं बताना चाहूँगा। या नॉलेज ग्राफ जो आपका आता है गूगल पे, वो भी हमिंग बर्ड के थ्रू आता है, हमिंग बर्ड एल्गोरिदम के थ्रू वहाँ पे रिप्रेजेंट होता है, प्रेजेंट किया जाता है। और नॉलेज ग्राफ हो गया, और लोकल सर्च जो आपकी लिस्टिंग वगैरह होती है गूगल माई बिजनेस की, वो भी कहीं ना कहीं हमिंग बर्ड से ही रिलेटेड है। वो पिजन एल्गोरिदम से भी रिलेटेड है, लेकिन हमिंग बर्ड भी उसमें अपना रोल प्ले करता है। दूसरा आपकी जो वॉइस सर्चेज होती हैं वो चलिए अब हम लोग बात करते हैं कि नॉलेज ग्राफ। मैं यहाँ पे आपको यूज़र पे क्वेरी सर्च करके बताता हूँ कि नॉलेज ग्राफ, मान लिया हमने सलमान खान सर्च किया गूगल में, आप इधर स्क्रीनशॉट भी देख सकते हैं कि नॉलेज ग्राफ ये होता है। जैसे आप किसी पॉपुलर सेलिब्रिटी का नाम डायरेक्ट ही डाल दीजिए तो उसका मतलब नॉलेज ग्राफ एक समरी बना के दे देते हैं उसका, मतलब समरी टाइप का बना के देता है कि ताकि आपको उस मतलब चीज़ के बारे में मतलब सारी डिटेल मिल जाए, लेकिन आपको ज़्यादा कहीं घूमना ना पड़े। वो अपने आप गूगल समरी बना के देता है, वो नॉलेज ग्राफ है, आप देख सकते हैं इधर। और दूसरा, अब सर्च मतलब सजेशंस, जैसे आपको पता होगा कि आप जब गूगल पे टाइप करते हैं, स्क्रीनशॉट में देखिए कि जब आप कोई भी कीवर्ड आप टाइप करते हैं तो नीचे गूगल के मतलब सजेशंस में आ जाता है। लेट सपोज हमने कुछ सर्च किया यूट्यूब, यूट्यूब इधर सर्च किया तो नीचे कुछ बहुत सारे ऑप्शंस आ रहे हैं, वो भी आप देख सकते हैं कि वो जो मतलब वहाँ पे गूगल आपका इंटेंट समझना चाह रहा है कि आप क्या सर्च करना चाह रहे हैं। बहुत से ऑप्शंस हैं, मैं बार बार देखिए स्क्रीनशॉट, तो मतलब बहुत सारे सजेशंस हैं, वो आपका इंटेंट जानना चाह रहा है कि आप मतलब क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं, क्या सर्च करना चाह रहे हैं, गूगल आपसे ये पूछ रहा है। अगर जो आपने अपना इंटेंट क्लियर कर दिया तो वहाँ पे हमिंग बर्ड एल्गोरिथम जो वो तुरंत ट्रिगर करेगा और आपकी क्वेरी से रिलेटेड तुरंत वो मतलब आपको दिखाएगा सारी चीज़ें। तो ये हो गया मतलब सर्च के सजेशंस, जो सजेशंस होते हैं। और जो उससे पहले मैंने बात की जो ये नॉलेज ग्राफ, तो ये भी दो चीज़ें पे बात हो गई। अब तीसरा जो है वॉइस सर्च या लोकल सर्च। तो लोकल सर्च तो क्लियरली आपका मतलब बता देता है कि आपका इंटेंट क्या है। जैसे आपने सर्च किया कॉफ़ी शॉप्स नियर मी या टी शॉप्स नियर मी, रेस्टोरेंट्स नियर मी, तो ये नियर मी जो लग जाता है वो आपका इंटेंट बिल्कुल क्लियर हो जाता है। आप क्या चाह रहे हैं आपको पूरा पूरा क्लियर, आपको मतलब आप खुद ही बता देते हैं कि ये चाहिए मुझे। तो यह जो है वॉइस सर्च है कि मतलब वॉइस सर्च, आप अगर जो कुछ बोलते हैं, मान लिया आपने बोला
कि गूगल मुझे मतलब मेरे अड़ोस पड़ोस के रेस्टोरेंट्स वगैरह दिखाओ, या आपने कुछ भी बोला, तो वहाँ पे वो बेसिकली लॉन्ग टर्म कीवर्ड, लॉन्ग टेल कीवर्ड होता है कि आपने पूरा बोला कि गूगल मुझे नियर बाय रेस्टोरेंट्स दिखाओ, तो वो पूरा नहीं पढ़ता है, वो चीज़ें पूरी नहीं पढ़ता है गूगल। वो केवल उसमें से बुलेट पॉइंट्स निकालता है, जैसे नियर मी रेस्टोरेंट्स वगैरह, तो वो बुलेट पॉइंट्स मार्क करके आपको रिजल्ट दिखाता है। वहाँ पे भी गूगल का जो फोकस होता है वो यही है कि आपका इंटेंट समझने की कोशिश करता है, ताकि आपको मतलब बढ़िया से बढ़िया रिजल्ट्स वो प्रोवाइड कर सके। गूगल का मेन मोटो यही है कि जो भी उस पर क्वेरी सर्च करता है उसको वो मतलब ज़्यादा से ज़्यादा बढ़िया रिजल्ट प्रोवाइड कर सके। तो आई होप आपको वीडियो यूज़फुल लगा होगा। अगर जो वीडियो यूज़फुल लगा है तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और आगे आने वाली वीडियोस के लिए हमारे साथ बने रहें। और थैंक्स फॉर सपोर्टिंग, थैंक्स फॉर योर लव एंड सपोर्ट यू आर गिविंग टू आवर चैनल। थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो।